वेलकम टू द वेलनेस हाइव। आज मैं आपको बताऊंगी अस्थमा मैनेजमेंट यानी दमा से आप कैसे बच सकते हैं, उसका एक बहुत ही कारगर उपाय। आपको चाहिए बस 3 इंग्रेडिएंट्स। जिंजर जूस यानी अदरक का जूस चाहिए आपको। 1 से 1.5 इंच अदरक का जूस निकाल लें। 1 टेबलस्पून शहद और रोस्टेड टर्मरिक पाउडर यानी तवे पे थोड़ा सा टर्मरिक हल्दी को रोस्ट कर लें और 1/4 टेबलस्पून की मात्रा में ले लें। इन तीनों को अच्छे से मिक्स कर लें और 1 चम्मच आप सुबह और 1 चम्मच शाम इसका सेवन करें, थोड़े से गुनगुने पानी के साथ। आप देखेंगे धीरे धीरे आपकी इम्यूनिटी लेवल बेहतर होने लगेगी और अस्थमा अटैक से आप बचने लगेंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।